ज्ञान सुनाने में आया था इस वीडियो में स्कूल की। इस वीडियो में आया पक्षियों की वीडियो में। अब अपन गर्मी है, इनको भी प्यार लगती है, भूख लगती है। आप ऊपर पक्षियों के लिए पानी फिर नमकीन कुछ भी हो सके डालिएगा, और सके तो और करिएगा, रखिएगा। डॉगी को रखिएगा, बिल्ली को रखिएगा, जो रखे आपसे रखिएगा। ओके।